Hazırım. Belki bir tamam. Bitirin kabul. थोड़ा अंदर चलो ना, बारिश है ना, चलो ले चलो ऐसे अंदर चलो। लें चलो सीधा लें चलो अंदर अंदर बोलो बाकी चलो ना, बाकी कमर भाई इसलिए सीओ साहब ने ये भेजा 20,000 की मदद किया है। ये ऐसा 20,000 की मदद यूनियन आर्मी की तरफ से शुक्रिया बहुत ये जो कस्बा में हुआ है, पेशेंट का नाम है मोहम्मद जावेद, जो कि 3:30 बजे के करीब वहाँ पे उसको इंजरी आई है और उसको यहाँ पे लाया डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुंछ में। तो हमारे हॉस्पिटल में अभी वो ज़ेरे इलाज है। अभी क्या कंडीशन है, कहाँ का अभी तो नहीं कह सकते कि उसकी राइट लेसेटिव नोड आया है, उसको लाइट लेग में बड़ा ब्लीड भी कर रहा है, अभी पता नहीं है, लेकिन अंडर ट्रीटमेंट है अभी वो। मोहम्मद जमील सरपंच कस्बा ऊपर पंचायत से हूँ। आज देखें जी, एक बच्चा कस्बा ऊपर पंचायत में एक मैन फील्ड से जिसका नाम जावेद इकबाल सन ऑफ मोहम्मद शरीफ है, आज उसके एक कहीं स्लाइडिंग की वजह से, बारिश 2 दिन से बरसात हो रही थी, उसकी वजह से कहीं मेन नीचे आ गया, उसकी वजह से उसका एक पाँव चले गया। और ख़ास तौर पर मैं आपका चैनल का भी बड़ा मशकूर हूँ कि आप हमारी आवाज़ हमेशा ऊपर तक पहुँचाते हैं। देखो अभी 2 घंटे हो गए उसको शिफ्ट करते करते, कितनी परेशानी हुई, वहाँ पे रोडों की दिक्कतें चल रही हैं। और मैं ख़ास तौर पर इंडियन आर्मी का बड़ा शुक्रगुजार हूँ। पिछली बार भी एक बच्चा इसे एक्सीडेंट में लग गया, उसकी मदद किया। आज भी मैं इंडियन आर्मी का शुक्रगुजार हूँ। यहाँ पे एक बंदा भेज दिया हमारे पास अमदाद करने के लिए, मुआवजा देने के लिए। जितनी मदद उनसे होती है हमेशा वो सपोर्ट करते हैं। और ख़ास तौर पर मैं आपके चैनल के मुताबिक डीसी साहब से भी रिक्वेस्ट करता हूँ इस गरीब की मदद किया जाए, क्योंकि ये गरीब फैमिली से तल्लुक़ रखता